Welcome back guys, this is Dev and you are watching All Tag D। गाइस ये एक कस्टम मैकेनिकल की कैप्स है। कोई भी OEM बेस्ड मैकेनिकल कीबोर्ड में ये सपोर्ट हो जाएगा और बॉक्स में जो इसका प्राइसिंग दिया हुआ है ये 1799 का है। ब्रांड आप इग्नोर कर दीजिए, ये मतलब बहुत डिफरेंट ब्रांड्स के आते हैं, इसी प्राइस रेंज में आपको मिल जाएगा। लिंक्स मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। इसका अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस काफ़ी छोटा एंड सिंपल है, क्योंकि बॉक्स के अंदर आपको की कैप्स के साथ बस एक की पुलर मिलेगा, उसके अलावा बॉक्स के अंदर आपको कुछ नहीं मिलेगा। गुड थिंग इज़ दिस, इसमें टोटल आपको 104 कीज सेट मिलेगा। मतलब आप कोई भी फुल साइज कीबोर्ड अगर यूज़ करते हो, उसमें जितने कीज़ का रिक्वायरमेंट होता है वो सारे इसमें आपको मिल जाएगा। एंड ये ऑलमोस्ट सारे स्विचेस टाइप के साथ कंपेटेबल है। एग्जाम्पल के लिए चेरी MX मान लीजिए, गेटरन मान लीजिए, काइल स्विचेस मान लीजिए, आउटेमो मान लीजिए, सारे के साथ ये कंपेटेबल है। इस सारे की कैप्स को मैं अपने कॉस्मिक बाइट के फायरफ्लाई GK18 कीबोर्ड में यूज़ करने वाला हूँ। अब देखिए, अगर आपके पास एक बजट सीरीज़ का मैकेनिकल कीबोर्ड है, मान लीजिए 3000 या मैक्स टू मैक्स 3500 के बजट का अगर आप एक मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ करते हो, तो उसमें मेरे हिसाब से कस्टम की कैप्स लगा के बहुत ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा। क्योंकि अगर आप 3500 के कीबोर्ड में एक अराउंड 1500 का की कैप्स लगाओगे तो ऑलमोस्ट कीबोर्ड का प्राइस आपका 5000 अबव आ जाएगा। तो उस प्राइस रेंज में आपको मोटा मोटी एक अच्छे मैकेनिकल कीबोर्ड मिल जाएगा। फिर भी आप अगर यूज़ करना चाहते हो, आप थोड़ा कीबोर्ड के लुक को थोड़ा सुधारना चाहते हो, तो 1500 मैक्स और उससे नीचे आपको ज़्यादा की कैप्स वगैरह मिलेगा भी नहीं। आप इसमें प्राइसियर की कैप्स यूज़ मत करो इतने बजट कीबोर्ड में। जैसे HyperX के तरफ से पुडिंग की कैप्स वगैरह आता है, वो बहुत अच्छे क्वालिटी का होता है, उसको आप बजट कीबोर्ड में कभी यूज़ ना करो। तो मैं इसको अभी अपने ये कॉस्मिक बाइट के कीबोर्ड में आपको यूज़ करके, इंस्टॉलेशन बहुत ही सिंपल है, करके दिखाता हूँ, फिर आपको पता चलेगा देखने में कैसा लगता है। इंस्टॉलेशन काफ़ी सिंपल है गाइस। साथ में दिए हुए है की पुलर की मदद से आप कीज़ को निकालिए। निकालने के बाद आप अपने जो नया की कैप्स है उसको प्रॉपरली अलाइन कर लीजिए। अगर छोटे की है तो आपको अलाइनमेंट का ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट पुट कीजिए और इंसर्ट कर दीजिए। अगर लंबे की है जैसे कि स्पेस बार, अलाइन कर लीजिए अच्छे से। अलाइन करके उसमें लाइटली पुश कर दीजिए, फिर आपका की प्रॉपरली सेट हो जाएगा। अब आइए एक छोटा सा साउंड टेस्ट कर लेते हैं। अगर आप डिफरेंसेस फील करते हो ओरिजिनल की कैप्स में और ये कस्टम की कैप्स में, तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मुझे कोई ख़ास डिफरेंसेस फील नहीं हुआ। हाँ, थोड़ा जो कस्टम की कैप्स है थोड़ा सा लाइट है साउंड, बट बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है साउंड में। लाइक ओरिजिनल जो मेरे इस कीबोर्ड के साथ आया है, इसका हाइट थोड़ा कम है, थोड़ा लो प्रोफाइल की कैप्स है, और ये भी डबल शॉट की कैप्स है। डबल शॉट होने का यही फ़ायदा है, इसका कलर इजीली, आपका कलर जो ऊपर में एनग्रेव किया हुआ है, नंबर या अल्फ़ाबेट या कोई भी कैरेक्टर, वो इजीली जाएगा नहीं। जैसे कि ये की कैप्स लाइट ब्लू एंड पर्पल कलर में आता है, इन कंपेयर टू इस कीबोर्ड के साथ जो ओरिजिनल की कैप्स आया था ब्लैक कलर में आता था, उसके कंपैरिजन में बहुत ही खूबसूरत दिखता है, बहुत ही प्रीमियम लुक देता है। और अगर RGB लाइट के बारे में बात करो या बैक प्लेट कोई भी लाइटिंग के बारे में बात करो, बहुत ही अच्छे से शाइन होता है। डबल शॉट होने के कारण लाइट का जो बैक प्लेट का लाइट है या तो इंडिविजुअल की का लाइट है, बहुत ही अच्छे से शाइन होके आता है। आप देख सकते हो इस वीडियो में लाइटिंग इफेक्ट काफ़ी बढ़िया लग रहा है। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।
अगर आपको ऐसे की कैप्स बाई करना है, मैं डिस्क्रिप्शंस में लिंक डाल दूंगा। अगर मेरे इस वीडियो से आपको कुछ फ़ायदा हुआ या तो वीडियो मेरा पसंद आया तो आप काइंडली मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे बाकी सारे वीडियोस को भी शेयर कीजिए। और तब तक के लिए खुश रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।